जुगाड़ बनाया है। यहाँ पर पहले तो टीन के डिब्बे से यहाँ पर प्रोपेलर बना दिए और यहाँ पर लकड़ी लगा दी, यहाँ पर एक दवाई का डिब्बा लगा दिया और यहाँ पर मैनुअल टाइप का जैसे कि पिस्टन में इंजन में होता है उस प्रकार से यहाँ पर फिटिंग कर दिया है। और यहाँ पर एक डिब्बा लगा दिया, कलर का डिब्बा जो होता है वो लगा दिया। यहाँ पर 2 रोड लगा दी और यहाँ पर भी एक रोड लगा दी है और यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक रोड और लगा दी है और यहाँ पर एक लकड़ी लगा दी। बस इतना ही लगा है और यहाँ पर एक जुगाड़ बन के तैयार हो गया। जैसे इसमें हवा आएगी तो ये घूमेगा। सबसे पहले दोस्तों इसका वर्क करा कर दिखाते कि इस प्रकार से ये काम करता है।